चलो इसे मंगाते हैं। ये मॉस्किटो नेट रिपेयर टेप हमारे पास आ गई है। चलिए सबसे पहले इससे अपनी मॉस्किटो नेट को फिक्स करते हैं। हमने नेट में जानबूझकर 2 बड़े होल्स बनाए हैं। अब रिक्वायरमेंट के हिसाब से टेप को कट करते हैं और सिंपली टियर पे लगा देते हैं। टेप लगाने के बाद हल्का सा प्रेस करिए, बस हो गया काम। स्ट्रॉन्ग एडहेसिव है, वाटर प्रूफ भी है और काफी ड्यूरेबल फील हो रहा है। सच कहूँ तो जुगाड़ करने से ये सॉल्यूशन काफी बढ़िया है। इस सस्ते और काम के प्रोडक्ट से अपनी नए मॉस्किटो नेट का खर्चा बचाओ, क्योंकि ये 100% वसूल प्रोडक्ट है। इसे खरीदने के लिए टैग प्रोडक्ट्स या पिन कमेंट को चेक करें और ऐसी और वीडियोस के लिए मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए।